देखो ना गाइस, ये है मेरा बजरी तोता। मेरे हस्बैंड को इसका बहुत शौक है, पक्षी पेड़ पौधा। मुझे नहीं है, मुझे बस थोड़ा बहुत लगाना चाहिए इसमें, ऐसा नहीं कि मैं नहीं करती। ये देखो मेरे हस्बैंड ये पिंजरा बनाया है छोटा सा। देखो कितने अच्छे से मैं पालक दी हूँ इसको खाने के लिए, कितना अच्छा से खा रहा है। मेरे पास 12 से 15 है बजरी तोता, और उसके बच्चे भी है। अभी बच्चे पीछे ये घोंसले से निकले नहीं है। कलरफुल है, बहुत सुंदर, बहुत प्यारा, लवली। मन नहीं लगता है तो मैं इसके पास आके बैठ जाती हूँ, वीडियो भी बनाती हूँ। देखिए आप